तो गाइज़ वॉशिंग मशीन तो सबके घर में होती ही है, लेकिन मैटर क्या करता है कि वो कौन-सी क्वालिटी की है, कौन-सी कंपनी की है, कितना टाइम चलेगी। तो यहाँ पे मैं आपको रिव्यू देने आई हूँ 8 साल इस वॉशिंग मशीन को यूज़ करने के बाद। देखिए गाइज़ इसकी अभी भी कंडीशन वैसी की वैसी ही है। इसका इवन स्पिनर का ढक्कन जो ऊपर से होता है ताकि कपड़े बाहर ना आएँ, वो भी वैसे का वैसा ही है। एक भी क्रैक नहीं आया है उसमें। तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है। 8 साल हो गए हैं हमें यूज़ करते हुए। इवन हमने इसका पेपर भी नहीं निकाला है ताकि इस पे स्क्रैचेस ना पड़ जाएँ। क्वालिटी टॉप नॉच है गाइज़। 5 स्टार रेटिंग है इसकी, 5 साल की वारंटी है, जबकि 8 साल हमें खुद को यूज़ करते हो गए हैं। और रैट फ्री है। कभी होता है कि जब वॉशिंग मशीन के नीचे से रैट घुस जाते हैं और वो ख़राब कर देते हैं, तो ये रैट फ्री है, इस पे चूहे भी नहीं घुसेंगे।